हेलो एवरीवन, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। दिस इज विशाल मिश्रा। आज हम लोग बात करने वाले हैं कफ एक्सपेक्टोरेंट, यानी कि ऐसी दवाइयाँ जिनसे जो हमारे बॉडी में बलगम जमा है, जो हमारे चेस्ट में गले में बलगम जमा हुआ, वो कैसे बाहर निकले। इसके लिए हम लोग यूज करते हैं गुआनिफेनेसिन, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड सिरप है, इसका उपयोग करते हैं। पोटेशियम आयोडाइड, अमोनियम क्लोराइड, ब्रोमहेक्जिन, ये सभी ऐसी मेडिसिन हैं जो कि बलगम वाली खांसी को ठीक करती हैं। जैसे हम आपको दिखाएं, ये सिरप है एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड सिरप। ये क्या करती है कि इसको आप ले सकते हैं, गीली खांसी को ठीक करती है और मतलब काफ़ी रिलीफ मिलता है। आप तो अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो 3 बार पी सकते हैं या दिन में 2 बार एटलीस्ट पी सकते हैं। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।